ये देखिए कहते दोस्तों, हैं कि कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये तो हद हो गई। किसी को हल्के में लेना कितना डेंजरस होता है पहले ये देखो। एक ट्रक रात में सुनसान जंगल के रास्ते जा रहा था और पीछे से एक स्कॉर्पियो हॉर्न पे भाई हॉर्न हॉर्न मारे जा मार रहा रहा था। है वो भाई। शायद ओवरटेक करना चाह रहा था, लेकिन टर्न होने की वजह से ट्रक वाला रास्ता नहीं दे पाता। कुछ दूर आगे जाने के बाद स्कॉर्पियो ट्रक वाले को रुकवाते हैं और उनके साथ मारपीट करने लग जाते हैं। फिर आपस ट्रक में वाले लड़ाई ने होगी कैसे इनका। उनकी अकड़ तोड़ी देख सकते हैं। भाई देखना, स्कॉर्पियो का क्या हालत बना देगा।